दोस्तों, आज आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज हम आपको बताएंगे सिर्फ 5 मिनट में सर्दी खांसी जुकाम से कैसे निपटा जाए। ये देखिए, मेरे हाथ में एक जादुई जड़ी बूटी है। ये इतनी पावरफुल है कि हमारी सर्दी जुकाम खांसी को केवल मिनटों में ही दूर कर सकती है। और मज़े की बात यह है, ये जड़ी बूटी हमारे साउथ इंडिया में और नेपाल की तरफ पाई जाती है। ना ये जापान में पाई जाती है, ना ये हमारे यहाँ चीन में मिलती है। ये हमारे हिंदुस्तान में ही पैदा होती है। और ये छोटी सी दवाई बड़ी बड़ी बीमारियों को चुटकी में ख़त्म कर देती है। इस दवाई का नाम है पीपल। ये छोटी पीपल कहते हैं इसे लोग। जब भी आपको सर्दी हो जाए, कफ हो जाए, खांसी हो जाए, जुकाम हो जाए, इस पीपल को लीजिए। जैसे ये छोटा सा दाना मैंने लिया है, इसको तोड़ लीजिए 2 हिस्सों में। तोड़ने के बाद इसको मुंह में रख लीजिए और इसे चूसना है। ध्यान रहे, इसे केवल चूसना है, ना कि चबाना है और कुछ भी नहीं करना है। केवल दांतों के नीचे रख लीजिए और चूसिए। इसे केवल दिन में 3 बार चूसना है और आपकी सर्दी जुकाम खांसी चुटकियों में ऐसे करके चुटकियों में ऐसे गायब हो जाएगी जैसे कभी थी ही नहीं। कफ बनता है, जब आपको कफ बनता है तो आपके सर में दर्द होता है, आपका जी मचलाता है, कभी कभी दिमाग खराब होता है, आप कुछ भी खाने का मन भी नहीं करता, क्योंकि कफ जो है हमारे ब्लड से बनता है और वो हमें शरीर में कमजोरी पैदा करता है। हम और आप सिरप पीते हैं तो उसमें अल्कोहल होने की वजह से हमें नींद आती है, हम काम भी नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में क्या किया जाए? ऐसे में सिर्फ और सिर्फ ये एक ऐसी दवाई है जो हमारे लिए रामबाण का काम करेगी और हमारी सारी सर्दी जुकाम खांसी को चुटकियों में दूर कर देगी। इसके 2 टुकड़े कीजिए और इसको चूसिए। और अगर ये थोड़ी बड़ी साइज में जैसे ये है तो इसके 3 टुकड़े कर लीजिए और इसको चूसिए। केवल दिन में 3 बार लेना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और ये बहुत ही बढ़िया दवाई है। ये आपको किसी भी पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी। इसका नाम है छोटी पीपल। ये 2 तरह की होती है, एक बड़ी पीपल और एक छोटी पीपल। हमें बड़ी पीपल नहीं लेनी है, हमें केवल छोटी पीपल लेनी है। बड़ी पीपल लगभग कितनी बड़ी होती है और काफ़ी मोटी होती है। और अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है जिसे जो चूस नहीं सकता, आपको डर है कि कहीं वो निगल लेगा, तो उसके क्या कीजिए, इसको आप तवे पे लीजिए, सारी पीपल को भून लीजिए तवे पे। भूनने के बाद उसको कूट लीजिए। कूट के महीन जब हो जाए या मिक्सी में पीस लीजिए। भूनने के बाद उसको शहद में मिक्स करिए और बच्चे को चटा दीजिए। उससे बच्चे को बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। और ये जादुई जड़ी बूटी आपकी चुटकियों में आपकी सर्दी खांसी जुकाम सब कुछ खत्म कर देगी। कितनी भयंकर से भयंकर खांसी हो रही है और आप इसको तोड़ के चूसना शुरू करिए और कुछ ही सेकंडों में आपकी खांसी गायब। तो दोस्तों, आज आप हमें जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको हमारा वीडियो कैसे लगा और इस नुस्खे ने काम किया या नहीं किया। तो आज के लिए बस इतना ही। चलते हैं, धन्यवाद।